Prime Minister Narendra Modi reached the mesmerizing holy mountain pilgrim of Kedarnath late morning on Friday at 10 a.m. The Shiva Shrine will be closed for 6 months, not for the winter season. Prime Minister Modi is also expected to lay foundation to several infrastructure projects that destroyed in 2013 floods. Uttarakhand Chief Minister Trivendra Rawat and Governor K.K. Paul also accompanied the Prime Minister to the temple. He also addressed a gathering at the temple. और हमारे यहाँ तो कहा गया है, जन सेवा ही प्रभु सेवा। और इसलिए आज मेरे लिए 125 करोड़ देशवासियों की सेवा, यही बाबा की सेवा है। मैं सबसे पहले इस पवित्र धरती पर प्राकृतिक आपदा के जो शिकार हुए, देश के हर राज्य में से किसी ने अपना देह यहीं पर छोड़ दिया और बाबा की धरती में वो रम गया। उन सभी हुतात्माओं को आज मैं आदरपूर्वक श्रद्धांजलि देता हूं। और मैंने उस समय के सरकार से प्रार्थना की थी कि आप गुजरात सरकार को और गुजरात को केदारनाथ के पुनर्निर्माण का काम दे दीजिए। जैसा देशवासियों का सपना होगा मैं पूरा कर दूंगा। जब कमरे में हम बैठे थे तब उस समय के मुख्यमंत्री सहमत हो गए, सारे अफसर सहमत हो गए। उन्होंने कहा अच्छा है मोदी जी को अगर गुजरात की जिम्मेवारी लेता है। और मैंने खुशी में आकर के बाहर निकल करके मीडिया के सामने भी मेरा संकल्प व्यक्त किया था। अचानक टीवी पे खबर आ गई कि मोदी अब केदारनाथ के पुनर्निर्माण की जिम्मेवारी ले रहा है, तो पता नहीं दिल्ली में तूफान मच गया। उनको लगा है ये गुजरात का मुख्यमंत्री अगर केदारनाथ भी पहुंच जाएगा, 1 घंटे के भंटर ऐसा तूफान खड़ा हो गया कि राज्य सरकार पे दबाव आया और राज्य सरकार को अधिकृत रूप से घोषणा करनी पड़ी कि हमें गुजरात की मदद की जरूरत नहीं है, हम कर देंगे। लेकिन शायद बाबा ने ही तय किया था ये काम इस बाबा के बेटे के हाथ से ही होना था। और जब मैं यहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन गई, उत्तराखंड के लोगों ने भरपूर समर्थन किया, तो मेरा विश्वास पक्का हो गया कि बाबा ने तय कर लिया है कि यह काम मुझे करना ही पड़ेगा।